बच्चों, चलो देखते हैं ये वाला मोस्टर ट्रक इस सफेद वाले ट्रैक्टर को खींच पाता है कि नहीं। चलो चलो ड्राइवर, मोस्टर गाड़ी को चलाओ। ये देखो बच्चों, अरे ये देखो, अरे मोस्टर ट्रक का तो टायर दब रहा है, लेकिन ये देखो सफेद वाले ट्रैक्टर को नहीं खींच पा रहा है बच्चों। ये देखो, अरे अरे इसे तो और पीछे ले लेकर ट्रैक्टर को धक्का दिया उधर। ये देखो, अरे ये मोटर ट्रक में पावर नहीं है क्या बच्चों। ये देखो, ये मोटर ट्रक तो इसको खींच नहीं पा रहा है। ये देखो, अरे अरे क्या कर रहे हो मोटर ट्रक, जल्दी खींचो। अरे मोटर ट्रक तो खुद ही फंस जा रहा है, उसको क्या खींचेगा। ये देखो, अरे अरे ये देखो, खींचो खींचो मोटर ट्रक, खींचो, जोर लगा के खींचो खींचो। अरे बाप रे बाप, ये देखो, अरे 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 ये देखो, ये मोटर ट्रक तो यहाँ पर खुद ही फंस गया है। ये देखो, ये खुद ही नहीं निकल पा रहा है, तो उस ट्रैक्टर को कहाँ निकालेगा। ये देखो, अरे अरे ये मोटर ट्रक तो मेरी ही तरफ से आ रहा था। ये देखो, अरे चलो बच्चों हम चलते हैं, बाय।